कभी सोचा है कि केले ब्रेकफास्ट के हीरो हैं या विलेन? सुनो, तुमने वो बातें तो सुनी होंगी, खाली पेट केला खाना खराब होता है, लेकिन क्या ये सच है? देखो, केले में पोटेशियम और विटामिन सी जैसे पोषक तत्व भरे होते हैं। सुबह की एक दमदार शुरुआत के लिए बढ़िया। लेकिन एक बात है, केले में नेचुरल शुगर भी बहुत होती है। अगर आप इसे किसी और चीज के साथ नहीं खाते हो तो शुगर तेजी से BRCH और फिर घट सकती है। लेकिन अरे डरो मत, ये खतरनाक नहीं है, बस सबके लिए सही नहीं है। एक टिप चाहिए, अपने केले को थोड़े दही या नट्स के साथ खाओ, एक संतुलित शुरुआत के लिए। तो फैसला क्या है? खाली पेट केला खाना हानिकारक नहीं है, लेकिन शायद लंबे समय तक एनर्जी के लिए सबसे अच्छा नहीं है। स्वस्थ रहो, खुश रहो और अपने ब्रेकफास्ट में केले को शामिल रखो। देखने के लिए धन्यवाद।